नमस्कार दोस्तों। आज मैं अगली सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं और ये ऑलमोस्ट हमारी ओपीडी में आने वाले, आप कह सकते हो 60-70% पेशेंट सिर्फ इसी प्रॉब्लम के लिए आते हैं और ये सबसे कॉमन प्रॉब्लम होती है और बार बार होती है। बच्चों को, ज़्यादातर बच्चे जो स्कूल गोइंग एज के होते हैं उनको ज़्यादा होती है और बाकी एज के बच्चों को भी हो सकती है। जब नए नए स्कूल जाने लगते हैं तब ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। तो ये प्रॉब्लम है कफ की, बार बार कफ होना, प्लस माइनस फीवर, प्लस माइनस और दिखते हैं, सांस की दिक्कत होना, वीजिंग होना, कान में दर्द होना और बॉडी एक्स, वो सारी चीजें भी होती हैं। बट कफ एक ऐसा सिम्टम है जो सबसे कॉमन सिम्टम होता है। रनिंग नोज और कफ, नाक बह रही है, कफ हो रहा है, छींकें आ रही हैं, खांसी, जुकाम, है ना, ये वाले पेशेंट सबसे ज्यादा होते हैं। और सेकेंड नंबर पे जैसे हमने वॉमिटिंग, लूज स्टूल हमने डिस्कस कर चुके हैं। सो इस पे भी मैं डिटेल से आपको एक एक पॉइंट बताने की कोशिश करूंगा। जिस तरह के क्वेश्चन मुझे लगता है कि आपको पता होना चाहिए, उस तरह से मैंने एक फॉर्मेट में छोटे छोटे पार्ट्स तैयार किए हैं और फिर डिटेल में एक सेशन भी दूंगा, तो सो दैट कि जिनको पार्ट्स नहीं देखने हैं, पूरा सेशन ही एक बार देखना है तो उसको देख सकें। बाद में पार्ट सुनने तो वैसे सुन सकते हैं, क्योंकि सबके अपने अपने तरह की इंटरेस्ट रहते हैं, अपने अपने रिक्वायरमेंट्स रहती हैं, तो सबके इंटरेस्ट पूरे हो जाते हैं जब मैं इस तरह के सीरीज बनाता हूँ। और मेरे को भी एक सेटिस्फेक्शन मिलती है कि मैंने डिटेल में आपको बता दिया। सो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, है ना। सब्सक्राइब का बटन होता है, उसको प्रेस करके और नोटिफिकेशन, प्रेफरेबली सारी नोटिफिकेशन ऑन कर लें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि मैं वीडियोस डालता रहता हूँ, आपको पता चलता रहेगा कि कौन से वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, कौन सी सीरीज शुरू हो रही है। और सेकंड जो है, जो लोग पहले से इस चैनल पे बने हुए हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी वजह से आगे बढ़ पाता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि लोगों को ज़रूरत है और मुझे इंटरेस्ट है, तो दोनों ही बातें मैच कर जाती हैं और आपकी ज़रूरतें पूरी हों, आपके हिसाब से मैं वीडियो बना सकूं, इसके लिए आपके कमेंट्स और सजेशन का मुझे इंतज़ार रहता है, सो दैट कि आपको पूरा फ़ायदा मिल सके और मैं भी सेटिस्फाई फील कर सकूं कि मैंने आपको रिक्वायर्ड वीडियोस प्रोवाइड किए। सो शुरू करते हैं कफ के ऊपर सीरीज। फर्स्ट पार्ट है कफ है क्या, और ज़्यादातर कफ कैसे प्रेजेंट करता है। तो कफ एक डिफेंस मैकेनिज्म है, जैसे हमने फीवर का डिस्कस किया था कि वो एक डिफेंस मैकेनिज्म है, ऐसे ही कफ एक डिफेंस मैकेनिज्म है। जब भी कोई पार्टिकल, ऑर्गेनिज्म या कोई फॉरेन बॉडी हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक में घुसने की कोशिश करती है, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है। सो नाक में होगा तो स्नीजिंग होगी, लेकिन आगे, उसके आगे जो रेस्पिरेटरी ट्रैक रहता है, ट्रैकिया से लेके और फिर लंग्स तक, ब्रोंक्यूल, तो वो सारा जो ट्रैक रहता है उसमें रिफ्लेक्स है ये, कि कोई भी अगर पार्टिकल अंदर जाने की कोशिश करता है तो उसको बाहर निकालने के लिए कफ होता है। कफ जोर से होता है तो वो पार्टिकल बाहर आने की कोशिश करता है। तो ये बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म है अपने आप को प्रिवेंट करने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स। सो जब भी विंड पाइप या अंदर ब्रोंक्यूल्स में कोई भी पार्टिकल जाता है या ऑर्गेनिज्म जाता है या कोई इरिटेंट जाता है तो हमें कफ होता है। कफ ड्राई भी हो सकता है, कफ वेट भी हो सकता है। जब स्क्रीशंस होती हैं तो हम उसको वेट कफ बोलते हैं, जब स्क्रीशंस नहीं होती है, इरिटेटिव कफ होता है, खराश रहती है गले में और कफ होता है, तब उसको ड्राई कफ बोलते हैं। ठीक है। इसके बाद और भी बहुत सारे टाइप होते हैं डिस्कस करने के लिए। तो अगर हम कहें बार्किंग कफ होता है ना, जब गला बैठ जाता ठीक है, तो कुत्ता खांसी जिसको बोलते हैं, तो वो लारिंजाइटिस वगैरह में होता है, लारिंजियोट्रैकिक ब्रोंकाइटिस में होता है। उसके बाद हॉकिंग कफ होता है। हॉकिंग कफ साइकोजेनिक होता है, उसमें पेशेंट जो है खांसी करता है तो वो हॉकिंग कफ होता है।
और एक होता है वूपिंग कफ या वूप के साथ, तो पर्ट्यूसिस, पैरेटोपर्ट्यूसिस, इस तरह की डिजीजेस होती हैं जिसमें पहले बच्चा खांसता रहेगा करके, लास्ट में खांसी करके और वॉमिटिंग कर देता है। तो वो एक स्पेसिफिक कुछ कंडीशंस होती हैं और थोड़ा प्रॉब्लमेटिक कंडीशंस होती हैं, तो वो वूपिंग कफ होता है। ठीक है। और एक स्केटो कफ होता है जिसमें खांसी स्टार्ट होती है फिर रुकती नहीं है, तो वो ज्यादातर या तो कुछ इन्फेक्शन में होता है जैसे क्लेमाइडिया निमोनिया वगैरह होता है, या फिर अस्थमा में भी ऐसी कफ होता है कि हंसते हंसते खांसी स्टार्ट होगी और फिर खांसी बहुत खतरनाक से बढ़ती जाती है और सांस होती जाती है। तो अस्थमेटिक एलर्जिक पेशेंट्स में भी ऐसा होता है। सो फ्रेंड्स, ये कुछ टाइप के कफ थे। ऐसा नहीं है कि इतने टाइप के कफ हैं, बहुत सारे टाइप के कफ हैं, लेकिन इतना आपको एक्सप्लेन करने के लिए काफी है कि किस तरह का कफ होगा, डॉक्टर को आपको एक्सप्लेन कर पाए, है ना। उससे ज्यादा उन्होंने क्वेश्चन पूछने होंगे तो वो आपसे डिटेल में पूछ सकते हैं। सो आपको अपनी प्रॉब्लम बतानी भी आनी चाहिए, ये भी मेरा मकसद है, ताकि जिस भी फिजिशियन के पास, जिस भी पीडियाट्रिशियन के पास आप जाते हैं, आप अपनी प्रॉब्लम को अच्छे से डिस्क्राइब कर सकें कि ये हो रहा है, ताकि वो आपको अच्छे से ट्रीटमेंट दे सके। क्योंकि बहुत बार हमें क्या होता है कि पेशेंट प्रॉब्लम को एक्सप्लेन नहीं कर पाता है, और जब एक्सप्लेन नहीं कर पाता है तो हम प्रॉब्लम को समझ नहीं पाते, और हमारा जो डायग्नोसिस है 90% हिस्ट्री पे बनता है। तो अगर आप जितनी बेटर हिस्ट्री देंगे, जितने अच्छे से हमें चीजें बताएंगे, उतने अच्छे से हम आपके बच्चों का इलाज कर पाएंगे। अब कफ होने के कारण क्या क्या हो सकते हैं? सबसे कॉमन कारण जो होता है वो वायरल होता है। वायरल इन्फेक्शन होते रहते हैं साल में, हर सीजन चेंज होने पे वायरल इन्फेक्शन का ज़्यादा रिस्क होता है। उसके बाद जब वायरल फ्लू सीजन आता है तो उसमें कफ होता है। ठीक है। सेकेंड, जो पॉलन सीजन होता है उसमें एलर्जिक कफ होता है, तो बहुत सारे लोग एलर्जिक भी होते हैं। कभी कभी वायरल ट्रिगर फैक्टर होता है, उसके बाद एलर्जन की वजह से और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो वो जैसे मार्च का महीना होता है, मार्च से अप्रैल मई, और फिर बरसात का महीना है, उसके बाद सर्दियों में जो सितंबर अक्टूबर में, तो ये कुछ महीने होते हैं जहाँ पे थोड़ा एलर्जिक कफ ज़्यादा होता है, इनको सीजनल कफ होता है। फिर उसके बाद पॉल्यूशन बहुत बड़ा फैक्टर है। जहाँ भी सड़क का काम लगा होगा, जहाँ भी कंस्ट्रक्शन का काम लगा होगा, वहाँ पे बहुत सारे पार्टिकल्स रहते हैं ऐसे जो प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, PM10, PM2.5। और इसी तरह से हमारे घर पे आजकल बहुत सारे हमने प्रोडक्ट्स यूज करने स्टार्ट कर दिए जिससे बहुत सारे ऐसे चीजें निकलती है। एक तो जो रसोई में तड़का वगैरह लगता है उससे भी पार्टिकल जनरेट होते हैं, प्लस परफ्यूम है, पाउडर है, रूम फ्रेशनर्स हैं, जो आपके फिनाइल की गोलियां रहती हैं, ओडोनिल्स टाइप रहते हैं, उन सब से कुछ ना कुछ इस तरह से पार्टिकल जनरेट होते हैं जो इरिटेंट होते हैं, जो पोल्यूशन होता है, और उससे दिक्कत होती है। इसी तरह से चॉक्स होती हैं क्लासेस में, तो वहां से भी ऐसा प्रॉब्लम होता है कि वहां से भी कफ, एलर्जी कफ हो सकता है। ठीक है। और जो क्राउडिंग होती है, ओवर क्राउडिंग, जैसे बसेज हैं, स्कूल बसेज हैं, ओवर क्राउडिंग है, 2 बच्चे बीमार हैं, 2 से 4 होंगे, 4 से 6 होंगे, वायरल इन्फेक्शन है, फैलता जाता है। ऐसे क्लास में 4-5 बच्चे बीमार हैं, 4-5 से 10 बीमार हो जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम कुछ टाइम से बहुत ज्यादा देखने को मिली है, क्योंकि जब 2 साल बाद स्कूल खुले तो इस पिछले 3 से 4 महीने में बच्चे बहुत बीमार रहे हैं, बार बार बीमार रह रहे हैं। पेरेंट्स परेशान हो गए हैं कि बच्चा हमारा क्यों बीमार रहता है। कोविड का टेस्ट यूजली नेगेटिव आता है। सो दूसरे वायरल इन्फेक्शन जो हैं वो काफ़ी फैल रहे हैं, बिकॉज मिंगलिंग हो रही है काफ़ी टाइम के बाद बच्चों की। पहले ये प्रॉब्लम सिर्फ न्यू क्लासेस में जाने वाले बच्चों को होती थी, अभी इस साल से ये सारे बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है। सो ये कफ के कारण हैं। ये कफ के बारे में जितना मैं मेन चीज़ें बताना चाह रहा था वो बता दी हैं। एक और चीज़ है, जब भी हमें वायरल होता है या कोई भी इन्फेक्शन होता है, उसके बाद पोस्ट नेजल ड्रिप हो जाता है। जैसे ही हम लेटते हैं तो स्क्रीशंस गले में गिरती हैं, उससे कफ लगता है, और वो कफ जो है 4-6 हफ्ते भी परसिस्ट कर जाता है। तो उसको समझना पड़ता है, और कई बार टेस्ट भी करवाने पड़ते हैं बाकी चीज़ों रूल आउट करने के लिए। लेकिन जब कुछ नहीं निकलता तो प्रोबेबली वो पोस्ट नेजल ड्रिप होता है, और कभी कभी ये 4 से 8 हफ्ते रह सकता है, ज़्यादातर 2-3 हफ्ते में ठीक हो जाते हैं मैक्सिमम पेशेंट। इसी तरह से
अगर कोई सीरियस प्रॉब्लम है लाइक निमोनिया है, ठीक है, या और भी प्रॉब्लम है जिसमें कफ हो सकता है, तो वो हम सेपरेटली डिस्कस करेंगे अलग अलग टॉपिक्स में, ठीक है। तो बेसिक कफ के बारे में फर्स्ट वीडियो मैंने आपको डिस्क्राइब कर दिया, कफ क्यों होता है, कैसा होता है, किस टाइप का होता है। अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो न्यूबॉर्न में घड़घड़ की साउंड आती रहती है और छोटा मोटा बच्चे ने कफ कर दिया, या और भी बच्चे होते हैं 2-3 साल तक जो थोड़ी घड़घड़ की साउंड करते रहते हैं, नॉइजी ब्रीथिंग करते रहते हैं और कभी कभी कफ कर दिया, तो उसका क्या इंपॉर्टेंस है, उसमें क्या करना होता है। तो अगले वीडियो के लिए मेरे साथ बने रहिए। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो अपने सजेशन और कमेंट्स मुझे भेजते रहिए, अपने फ्रेंड सर्कल को शेयर करिए, ठीक है फ्रेंड्स। सो आज का वीडियो में हमने कफ डिस्कस किया। अगले वीडियो में इन्फेंट्स की हम जो गड़गड़ की साउंड है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वो भी बहुत कॉमन क्वेश्चन होता है पेरेंट्स का। अब मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि टॉपिक में पेरेंट्स के क्वेश्चंस भी साथ में डील करूँ, तो वो और रिलेवेंट बन जाता है। साथ में क्वेश्चन इकट्ठे करता रहूँगा, बीच में कोई आया तो वो और ऐड कर दूंगा, तो आपके लिए एक लर्निंग फेज चलती रहेगी। सो कल फिर मिलते हैं। धन्यवाद, थैंक यू।